हमारे पास है टायर, इसे बोलते हैं ट्रैक्टर टायर, जैसे कि आप देख हमारे पास है ये ट्रैक्टर टायर जो आप अपने कोई भी गाड़ी में लगा सकते हैं। ये स्कूटी स्कूटर कोई भी टायर में लगा सकते हैं, एक्टिवा हो एक्सेस हो किसी में भी लगा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं जैसे कि ये नायलॉन से बना हुआ है, मेड इन इंडिया है, इंडिया का है भाई। तो बस यही है जो है। और हमारे पास है बाइक के भी टायर है और भी अलग वेरिएंट के टायर है, जितने भी वेरिएंट के टायर आपको चाहिए सब मिल जाएंगे।